ये पैनासोनिक का एसी है, इसमें नॉइज़ का प्रॉब्लम आ रहा है। तो कस्टमर का कंप्लेन था तो हम आए चेक किए, तो हमारे पास नॉइज़ डिटेक्टर मोबाइल में था ऐप्स, तो उससे हम नॉइज़ का प्रॉब्लम चेक कर रहे थे कि दिखाता है कि नहीं, नॉइज़ आ रहा है कि नहीं। तो इसमें नॉइज़ का तो प्रॉब्लम नहीं दिखा रहा है। इसमें आप देख सकते हैं स्पीच पे ओके करके दिखाया है। अगर नॉइज़ का प्रॉब्लम रहता तो नॉइज़ पे आता। तो आपको क्या लगता है कमेंट करके बताएं ओके है कि नहीं। फिर हमने चेक करने के बाद थोड़ा टाइम रुक के फिर कस्टमर को बताया तो कस्टमर सेटिस्फाई हो गए।